फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A15 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में जब भी आप अपने फ़ोन पे ना कॉल पे बात करते हैं तो कॉल पे बात करते समय आवाज़ नहीं जाती आपकी, ठीक है? तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर देते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जब भी हम कॉल पे बात करते हैं तो हमारे जो है ना साउंड की आवाज़ नहीं जाती है दूसरे पर्सन के पास, ठीक है? तो इसकी सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है? देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है? इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उँगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने पेज आता है, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमैटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमैटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है? अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में ना एक गूगल फ़ाइल का ये ऐप होता है, ठीक है? इस गूगल फ़ाइल के ऐप को ओपन करना है। इस पेज में आपको ना नीचे की साइड 3 ऑप्शन होते हैं, 3 में से बीच वाला ऑप्शन टैप करना है, जो ये ब्राउज़ लिखा हुआ है, ठीक है? अब इसके अगले पेज में आपको ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप पे टैप करना है। आपको इस पेज में ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम का। इसे आप इसके ठीक सामने 3 डॉट का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको इस छोटे पेज में ना ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये एंड्रॉइड सिस्टम का ऐप इन्फो का पेज आएगा। इसमें आपको नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। तो ये कैच के सामने वाला डेटा 0 हो जाएगा, ठीक है? इसके बाद आपको करना क्या है? अगला काम ये करना है, आपको मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आप चालू रखिए। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। आपको इस पेज में डाउनलोड एंड इंस्टॉल का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना? अब देखिए, अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फ़ोन का जो माइक होता है ना, नीचे की साइड में छोटा-सा एक माइक होता है, ठीक है ना? तो उसमें उसको जो है ना हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के माइक में ना थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन की जो आवाज़ है वो सामने वाले पर्सन पे नहीं जाती है, ठीक है? तो आपको मोबाइल फ़ोन के माइक को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है, ठीक है? फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन से जो आवाज़ नहीं जाती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो दोस्तों, इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है?